हेलो दोस्तों, कैसे हो। मेरा नाम है नीरज और आप हैं अपने यूट्यूब चैनल अवनी टेक इंडिया पर। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे पीट्रोन इन ट्यून क्लासिक नेक बैंड की। दोस्तों ये आपको ब्लूटूथ 5.2 के अंदर देखने को मिल जाता है। आज इसी की अनबॉक्सिंग करेंगे बहुत ही क्लियर तरीके से। दोस्तों आपको ये खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए, इसके ऊपर बात करेंगे, क्योंकि दोस्तों हमारे जो दोस्त होते हैं यूट्यूब के ऊपर बहुत सारी वीडियो डालते रहते हैं, इसकी खूबियों के बारे में बताते रहते हैं और अपना जो है बाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में देते रहते हैं। लेकिन दोस्तों ये मैंने खुद खरीदा है, इसके बारे में हम खुल के बताएंगे क्या इसकी कमियां हैं, इसको क्यों नहीं लेना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चलिए, ये रहा हमारा बॉक्स। दोस्तों ये आप देख सकते हैं 24 घंटे का इसके अंदर आपको प्ले टाइम देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये दावा करते हैं इसका डीप बेस होने का। और दोस्तों आप देख सकते हैं इन ट्यून क्लासिक पीट्रोन का जो है आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। तो चलिए दोस्तों बॉक्स के पीछे देख लेते हैं इन्होंने क्या क्या इसके अंदर दिया है। कनेक्टिविटी के लिए इसके अंदर दोस्तों ब्लूटूथ 5.2 देखने को मिल जाता है। इसकी रेंज जो है 10 मीटर की रहने वाली है और इसके ड्राइवर जो है 13 mm डायनेमिक रहने वाले हैं। साथ ही दोस्तों अगर इसके प्लेबैक टाइम की बात करें तो 24 घंटे का ये दावा करते हैं और इसकी बैटरी कैपेसिटी आपको 200 mAh की देखने को मिल जाती है। और दोस्तों साथ ही इसमें सी टाइप का आपको पोर्ट देखने को मिलता है। और दोस्तों मैं आपको बताऊँ, इसमें ऑडियो डीप बास दे रखा है, लेकिन वो कुछ भी काम नहीं करता, ऐसा ही जैसे कोई 100-150 वाला नेक बैंड करता है। बल्कि उसकी इस जो साउंड होगी वो मुझे अच्छी लगी, इसकी साउंड जो है बिल्कुल भी बेकार लगी। यही दोस्तों मैं आपको बताना चाहता था। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से इसको ख़रीदना नहीं चाहिए, क्योंकि यार दोस्तों आज के टाइम में सभी म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं और अगर म्यूजिक में मज़ा नहीं आए तो फिर नेक बैंड किस काम का। तो बहुत ही बेसिक सा साउंड इसमें जो है आपको देखने को मिलता है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ तक पहुँच ही गए हैं तो इसको ओपन करते हैं। आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से। ये दोस्तों कुछ अच्छे तरीके से फिट हुआ आता है। इसके अंदर आपको पीट्रोन का ब्रांडिंग देखने को मिलती है। और इसकी दोस्तों क्वालिटी की बात की जाए तो क्वालिटी तो इसकी कुछ ठीक है, लेकिन साउंड के हिसाब से दोस्तों कुछ खास नहीं है। और इसका जो डिज़ाइन भी मुझे अच्छा लगा। दोस्तों अगर इसकी मैग्नेट की बात की जाए तो ये दोस्तों एयरबड्स में बहुत अच्छी तरीके से चिपकते हैं, लेकिन इन चिपकने का क्या करें अगर इसमें साउंड आपको अच्छा देखने को नहीं मिले। तो दोस्तों मेरा मूड ख़राब हो चुका था, इसलिए मैंने इसकी वीडियो बनाई है। और आप देख सकते हैं बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से इसमें जो है इन्हें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। ये तो कुछ ठीक लगती है, लेकिन दोस्तों बात वहीं आ जाती है, अगर आपको साउंड में मज़ा नहीं आया तो नेक बैंड किस काम का। दोस्तों यहाँ पे आपको माइनस और प्लस का निशान आपको देखने को मिलता है वॉइस अप और डाउन करने के लिए। यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट आपको सी टाइप का देखने को मिल जाता है, जो कि दोस्तों आपको फास्ट चार्जिंग प्रोवाइड कराता है। और साथ ही दोस्तों आप देख सकते हैं ब्रांडिंग यहाँ पे आपको पीट्रोन की देखने को मिलेगी। और अगर इसको लाइट वेट के हिसाब से देखा जाए तो ये बहुत लाइट वेट है। और इसी के साथ दोस्तों आपको यहाँ पे एक कार्ड मिलता है, इसके ऊपर आपको QR कोड देखने को मिलेगा। आप इसको स्कैन करके आप इनकी जो है वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं और इसकी वारंटी वगैरह चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सी टाइप का एक छोटा डाटा केबल देखने को मिलता है, जो कि फास्ट चार्जिंग के लिए अच्छा होता है। और साथ ही दोस्तों आपको सिलिकॉन की ये एयरबड्स के लिए कुछ एडजस्टमेंट करने के लिए आपको मिलते हैं। आप इनको जो है अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ से बीच वाले बटन से आप दोस्तों इसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करने पे आपको यहाँ पे LED कुछ इस तरीके से चमकती हुई दिखाई देगी। चलिए दोस्तों हम इसको जो है कनेक्ट भी करके देख लेते हैं। दोस्तों कनेक्टिविटी के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये बहुत ही फास्ट कनेक्ट हो जाता है। तो चलिए दोस्तों स्मार्टफोन के साथ इसको कनेक्ट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके से आपको जो है ब्लूटूथ के अंदर चले जाना है और यहाँ पे पेयर न्यू डिवाइस यहाँ क्लिक करना है। आपको यहाँ पे पीट्रोन देखने को मिलेगा। यहाँ पे इसके ऊपर दोस्तों फटाक से क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो 1-2 सेकंड के अंदर दोस्तों ये कनेक्ट हो जाता है। और दोस्तों इन्होंने बता रखा है इसकी डायनेमिक जो इसकी रेंज रहने वाली है वो दोस्तों 10 मीटर की रहने वाली है। तो दोस्तों कुल मिला के रिव्यू का जो है एंड में यही निकलता है कि कोई भी दोस्तों अगर आप म्यूजिक सुनना पसंद करते हैं तो दोस्तों उसके अंदर आप जो है अच्छा साउंड चाहेंगे, लेकिन दोस्तों आपको इस मॉडल के अंदर आपको अच्छा साउंड देखने को नहीं मिलता। तो मैं तो यही कहूँगा आप इसको ना खरीदें, क्योंकि मैंने जो है इसको जियो मार्ट के ऊपर से मंगाया था और वहाँ से ऑर्डर करने के बाद मैंने इसको रिटर्न के लिए डाला, लेकिन उन्होंने रिटर्न करने से मना कर दिया। तो दूसरी बात ये भी कहना चाहूँगा आप जियो मार्ट से इसको ना मंगाएं। तो अगर आप कहीं और से इसको मंगाना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है। बाकी इसमें कुछ खास मज़ा नहीं आया। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है और बहुत सारे इसके अंदर जो फीचर है वो आपको 500 रुपये की रेंज में और नेक बैंड के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों वो तो आपके ऊपर निर्भर करता है।
तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करके जाइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।